अस्सलाम वालेकुम। हेलो एवरीवन। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही सिंपल और इजी काढ़े की रेसिपी। ये ड्रिंक बहुत ही बेनिफिशियल होती है कोल्ड एंड कॉफ को रिलीफ देने में। इस रेसिपी में हम बेसिक इंग्रेडिएंट्स लेंगे जो इजीली अवेलेबल हो हमारे किचन में। यहाँ पर मैंने 1 टीस्पून ऑफ क्यूमिन सीड्स लिया है, जीरा, 1 टीस्पून ऑफ कैरम सीड्स लिया है, अजवाइन, 1 टीस्पून ऑफ फेनल सीड्स लिया है, सौंफ, 1 स्टिक सिनेमन, 3 कार्डेमम पॉड्स इलायची, 3 क्लव्स लौंग, 5 to 6 काली मिर्च सीड्स, 2 इंच जिंजर एंड हाफ टी स्पून टी पाउडर। अभी हम इन सभी इंग्रेडिएंट्स को वाटर में बॉईल करेंगे। आप चाहो तो इन्हें क्रश करके भी बॉईल कर सकते हो। now मैंने पैन में 3 ग्लासेस ऑफ वाटर लिया है। यहाँ पर हम पानी गर्म हो जाने पर ये सभी चीज़ें इन वाटर में ऐड करेंगे एक्सेप्ट टी पाउडर। टी पाउडर को हम बाद में ऐड करेंगे वरना ये ड्रिंक ब्लैंड टेस्ट करेगा। हमें वाटर को इतना बॉईल करना है जितना के वाटर हाफ क्वांटिटी में रिड्यूस हो जाएगा। अभी हमें वाटर को 10 मिनट्स के लिए बॉईल होने देना है। विंटर्स आने वाली है और विंटर्स में हमारी इम्यूनिटी बहुत ही वीक रहती है। खास करके बच्चे सर्दी और खांसी से परेशान होते हैं। इवन हमें फ्लू ना भी हो तो ये काढ़ा हमें बच्चों को भी ज़रूर पिलाना चाहिए, एटलीस्ट वीकली ट्वाइस। ना ही बच्चे, हम बड़े भी इसे अपनी डेली रूटीन में ज़रूर ऐड करेंगे सो दैट हमारी इम्यूनिटी बूस्ट हो जाएगी एंड बॉडी डिटॉक्स हो जाएगी। हम वाटर को यहाँ पर 10 मिनट्स के लिए बॉईल कर रहे हैं। आफ्टर 10 मिनट्स हम इसमें टी पाउडर ऐड करेंगे। सो 10 मिनट्स हो चुके हैं। नाउ अभी मैं इसमें टी पाउडर ऐड करूंगी। टी पाउडर एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज में रिच होती हैं एंड ये क्रोनिक डिसीज से हमें प्रोटेक्ट करती है। गिव इट अ मिक्स। नाउ बॉईल मोर फॉर 5 मिनट्स। हमें और 5 मिनट्स के लिए वाटर को बॉईल करना चाहिए। आफ्टर 5 मिनट्स वाटर अच्छे से रिड्यूस हो जाने पर हम फ्लेम को ऑफ कर देंगे। नाउ ऐड फ्रेश मिंट लीव्स। आप अगर चाहो तो तुलसी के पत्ते भी यहाँ पर ऐड कर सकते हो। नो इसे एज इट इज रखें 1 मिनट के लिए सो दैट मिंट लीव्स अच्छे से वाटर में इन्फ्यूज हो जाए। अभी हम काढ़े को सीव कर लेंगे, छान लेंगे। मैं यहाँ पर हाफ टी स्पून ऑफ हनी ऐड करूँगी कप में। हनी एंटी बैक्टीरियल एंड एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ में रिच होती है। ये हमारी गट हेल्थ के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। हमें हनी को बॉईल नहीं करना चाहिए वरना इसकी न्यूट्रिशनल वैल्यू रिड्यूस हो जाएगी। यहाँ पर मैंने काढ़े को कप में सीव कर लिया है। लीजिए, रेडी है हमारा बहुत ही सिंपल एंड इजी काढ़ा। ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू।